Hey बच्चों, today we are learn about 20 birds name in English and Hindi. Hey बच्चों, पैरट पैरट को हिंदी में तोता पैरट यानी कि तोता कैन टॉक एंड लव चिल्लीज. ये है बच्चों पीकॉक पीकॉक को हिंदी में मोर पीकॉक यानी कि मोर. ये है बच्चों क्रो क्रो को हिंदी में कौवा क्रो यानी कि कौवा. ये है बच्चों पिजियन पिजियन को हिंदी में कबूतर पिजियन यानी कि कबूतर. ये है बच्चों ईगल ईगल को हिंदी में चील ईगल यानी कि चील. ये है बच्चों आउल आउल को हिंदी में उल्लू आउल यानी कि उल्लू. ये है बच्चों रूस्टर रूस्टर को हिंदी में मुर्गा रूस्टर यानी कि मुर्गा. ए बच्चों डक डक को हिंदी में बतख डक यानी कि बतख. ए बच्चों गूस गूस को हिंदी में हैंड्स गूस यानी कि हैंड्स. यह है बच्चों क्रेन क्रेन को हिंदी में सारस क्रेन यानी कि सारस. यह है बच्चों हेन हेन को हिंदी में मुर्गी हेन यानी कि मुर्गी. यह है बच्चों किंगफिशर किंगफिशर को हिंदी में रामचिरैया किंगफिशर यानी कि रामचिरैया. यह है बच्चों स्वैन स्वैन को हिंदी में हैंड्स स्वैन यानी कि हैंड्स. यह बच्चों काइट काइट को हिंदी में चील काइट यानी कि चील. यह बच्चों मैना मैना को हिंदी में मैना मैना यानी कि मैना. यह है बच्चों उटपकर उटपकर को हिंदी में कत्पोड़वा उटपकर यानी कि कत्पोड़वा. यह है बच्चों वल्चर वल्चर को हिंदी में गिद्ध वल्चर यानी कि गिद्ध. यह बच्चों फ्लैमिंगो फ्लैमिंगो को हिंदी में राजहंस फ्लैमिंगो यानी कि राजहंस. यह बच्चों कुकू कुकू को हिंदी में कोयल कुकू यानी कि कोयल. यह है बच्चों स्पैरो स्पैरो को हिंदी में गौरैया स्पैरो यानी कि गौरैया.